ना इतनी लड़ाइयाँ कर जानू। हाय हाय चल भाई को सॉरी कर। ओए इधर देख जहान है, जहान है, जहान है। ओ पापड़ भाई को सॉरी कर ना जी। ओ अल्लाह जानो भाई को सॉरी करो कान पकड़ के। ना ना आप करके आओ बहन को नीचे बैठ के। कान पकड़ के करो, कान पकड़ो, दोनों दोनों पकड़ो, सही तरह करो ना, फिर वो भी ऐसे करेगा। वो देखो भाई आपको सॉरी कर रहा है। ओए मान गुस्से में आ गई है, ना कर अब। मान भर गई है, ना कर।